चलते हुए गाड़ी के अंदर से मुख्तलिफ किस्म की आवाज़ें आती हैं, क्या वजह हो सकती है? गाड़ी के अंदर चलते हुए आवाज़ें जो हैं मुख्तलिफ वजूहात की बिना पे आ सकती हैं। गाड़ी का जो एग्जॉस्ट सिस्टम है उससे भी आवाज़ आ सकती है, ब्रेक्स, इंजन में मसला हो सकता है, सस्पेंशन, ट्रांसमिशन, व्हील के बेरिंग्स की आवाज़ हो सकती है, बेल्टों की या पुलिस की आवाज़ हो सकती है, टायरों की भी आवाज़ हो सकती है, एसी का जो सिस्टम है एयर कंडीशनिंग उसकी आवाज़ जो है वो हो सकती है। अगर गाड़ी में किसी जगह पे फ्लूइड लीक हो रहा है तो उसकी भी आवाज़ आती है। अब ये चीज़ प्रॉपरली चेक करवाने के लिए आपको किसी मैकेनिक की या टेक्नीशियन की ज़रूरत पड़ेगी, तो अपनी गाड़ी को लाजमी किसी मैकेनिक या टेक्नीशियन से जो है वो चेक करवाएं। अगर आपका कोई सवाल है तो 0335 47777 63 के ऊपर आप मुझे सवाल कर सकते हैं।